ऐसा कहा जाता है जब कभी हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। पर क्या कभी आपने सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? हेलो एवरीवन, वेलकम टू अवर 14th इनक्रेडिबल क्लिप। हिचकी हमें तब आती है जब हमारा डायफ्राम अचानक एक झटके से कॉन्ट्रैक्ट होता है। इससे तेजी से हमारे लंग्स में हवा जाती है। तेजी से हवा जाने के कारण हमारा वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है, जिससे एक हिक का साउंड प्रोड्यूस होता है। हिचकी आने के काफी कारण होते हैं। पहला कारण होता है हमारा जल्दी जल्दी खाना खाना। दूसरा कारण होता है कोल्ड ड्रिंक्स या फिर फिजी ड्रिंक्स को पीना। और तीसरा कारण होता है स्पाइसी फूड खाना। और ज्यादा हंसने और ज्यादा एक्साइटमेंट दिखाने से भी हमें हिचकी आती है। तो अगली बार जब भी हिचकी आए तो समझ जाना आपके डायफ्राम ने एक छोटा सा ग्लिच कर दिया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।